हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल बर्ड ड्रीम्स। फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। सभी भाई और बहनों को ईद की तहे दिल से मुबारकबाद। दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक है कि बजरी तोतों की मटकियां हमें किस तरह से बांधनी चाहिए, उसको बांधने का सही तरीका क्या है। क्योंकि अगर हम अच्छे तरीके से सही जगह पर बजरी तोतों की मटकियों को लगाते हैं तो हमारे बर्ड जो हैं जल्दी ब्रीड करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बजीज पैरट की मटकी बांधने का सही तरीका। दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, ये मैंने मटकियां वगैरह अपना जो है धोकर अपनी सुखा ली थी। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये सेंटिंग वाला वायर जो होता है जिससे लेंटर वगैरह बांधते हैं, आप उसको फोल्ड कर लें। एक ऐसा कटर की ज़रूरत पड़ेगी आपको मटकियों को बांधने के लिए। ये होल जो है आपको सामने अपने साइड पर रखना है, क्योंकि हमें तार जो बांधना है होल के अपोजिट साइड पर बांधना होता है। तो इस तरह से आप जो है टाइट करके इसको बांध कर इसको जो है 2-3 बल दें इसमें, और इसको टाइट करके बांध दें। आपको हमेशा इस बात का ख्याल रखना है कि होल के अपोजिट जो है आपको लगाने हैं तार। ये देख सकते हैं दोस्तों, 3 दिन से लगातार बारिश हो रही है, मौसम बहुत ज़्यादा सुहाना हो गया है। तो हमने सोचा क्यों ना अपनी बजीज पैरट की कॉलोनी में आज से मटकियाँ लगा दी जाएँ। तो दोस्तों, मैंने मटकियाँ लगाने का काम शुरू कर दिया। ईद का त्यौहार है तो हमने सोचा क्यों ना अपने बर्ड्स को भी ईद की खुशियाँ दी जाएं, उन्हें भी कोई गिफ्ट दिया जाए। तो हमने जो है बजीज पैरट की कॉलोनी में मटकियाँ लगानी स्टार्ट कर दी। आप इस तरह से दोस्तों ऊंचाई वाली जगह सिलेक्ट करें और मजबूती से मटकी को बांधें, जिससे मटकी जो है हिलनी नहीं चाहिए। आपको मजबूती से मटकी को बांधना है ऊंचाई की जगह पर, नीचे मटकियों को नहीं लगाना है। और इस तरह से आप हैंग करके तार से कीलों पर, या आपका जाल वगैरह है केज में, तो आप इस तरह के सेंटिंग वाले वायर से मटकियों को बांधकर और अच्छे से प्रॉपर तरीके से आप मजबूती से मटकियों को अपने केज और कॉलोनी में लगा सकते हैं। आपको इस बात का ख्याल रखना है, ऊंचाई पर मटकियों को लगाना है और मटकियों के बीच में आपको गैप भी रखना है। तो ये देखते हैं, देखिए आप ये देख सकते हैं इस दीवार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि ऊंचाई पर मटकी लगानी है। जितना हो सके आप ऊंचे से ऊंची मटकियां लगाएं। अब आप कॉलोनी का लुक देखिए, देखिए कितना अच्छा लग रहा है माशाल्लाह। आप देख सकते हैं कॉलोनी, मटकियां लगने के बाद ही रौनक आती है कॉलोनी के अंदर। आप लुक देखें, कितना प्यारा लुक लग रहा है कॉलोनी का। बर्ड्स भी एक्टिव हो गए हैं, जैसे ही मटकियां लगी हैं तो बर्ड्स में भी एक्साइटमेंट आ गया। काफ़ी बर्ड खुश हैं, सभी बर्ड जो हैं अपने अपने काम से लग गए हैं। फीमेल्स वगैरह जो हैं मटकियाँ सिलेक्ट करने के प्रोसेस में लग गई हैं। मेल्स फीमेल को लेकर मटकियों की तरफ जा रहे हैं और मैटिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बर्ड्स में काफ़ी एक्साइटमेंट आ गया। तो आज मैंने जो है अपनी कॉलोनी में मटकियां लगा दी हैं। दोस्तों, आप भी चाहें तो अपनी कॉलोनी और केजेस में मटकियां लगा सकते हैं। ब्रीडिंग सीज़न जो है स्टार्ट हो गया है, तो आप मटकियां लगा सकते हैं अपनी कॉलोनी और केजेस में। मैंने आज मटकियां लगाई हैं। तो आज ईद का भी त्यौहार है, तो बर्ड्स को भी कोई ईद की खुशी देनी ज़रूरी थी। तो हमने उनको ये गिफ्ट दिया कि उनको मटकियां दे दी। अब हमारे बर्ड काफ़ी खुश हैं। सभी बर्ड जो हैं अब जो है अपने अपने काम से लग गए हैं। मटकियां सिलेक्ट करने के लिए फ़ीमेल एक दूसरे को मार रही हैं, एक दूसरे की कोशिश कर रही हैं कि अच्छी से अच्छी मटकी फ़ीमेल जो हैं सिलेक्ट करें। तो बर्ड्स मेल जो हैं वो अपना फ़ीमेल्स को मटकी की तरफ ले जा रहे हैं। बर्ड्स काफ़ी एक्साइटेड हो चुके हैं और हमारे बर्ड्स जो हैं काफ़ी खुश हैं। अब मटकियाँ लगने के बाद आप कॉलोनी देख सकते हैं कि कॉलोनी का लुक अब कितना अच्छा लग रहा है मटकियाँ लगने के बाद। तो सभी भाई बहन अगर जिन्होंने मटकियाँ नहीं लगाई हैं, मौसम ठंडा हो गया है, 3 दिन से लगातार हमारे यहाँ बारिश हो रही है, काफ़ी ठंडक है। तो मैंने अपनी कॉलोनी और केजेस में मटकियाँ लगा दी। तो ये बात आपसे शेयर करनी थी, इसीलिए आज की वीडियो बनाई है। तो वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए। दोस्तों, इजाज़त दीजिए, मुलाकात होती है अगली वीडियो में। ओके।